सुंदर और छरहरी काया हर किसी की चाहत होती है, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बॉडी बनाने का भी शौक रखते हैं। जिम जाने वाले लोग बॉडी को चुस्त बनाए रखने के लिए क्या क्या जतन नहीं करते। कई तरह के फूड खाते हैं ताकि शरीर की ज़रूरतें पूरी हो सके। लेकिन कुछ जिम लवर्स प्रोटीन के नाम पर इन दिनों कुत्तों का खाना खा रहे हैं। ऐसे ही एक वीडियो इंस्टाग्राम पे वायरल हो रही है। आप जानकर हैरान होंगे कि टेनिस स्टार सेरेना विलियम्स ने भी एक बार कुत्ते का खाना खाने की कोशिश की थी।